दूर दूर से भाई जैसा टूरिस्ट कि अपनी देख स्किन रहे को हैं मक्खन जैसा चिकना कि बनाने के यहाँ लिए पे जो है कोलंबिया में कैसे स्थित मड इस में जो है वॉल्केनिक स्नान मड करवाया पोol में जाता है, तो बाथ लेने इसके आते पीछे हैं। का यहाँ रीजन क्या मसाज है आइए फैसिलिटी भी जानते हैं। अवेलेबल है। पैसे देकर लोग इस मड को अपनी बॉडी पर रब कराकर पूरा पूरा लुत्फ उठाते हैं। दरअसल ये एक वॉल्केनिक क्रेटर है जो वॉल्केनिक मड से भरा रहता है और ये मड सल्फर और दूसरे मिनरल से भरपूर है। इसमें नहाने और इस मड को बॉडी पर रब करने से स्किन के डेड टिश्यूज साफ हो जाते हैं और स्किन बिल्कुल नई जैसी हो जाती है। इसी वजह से दूर दूर से टूरिस्ट इस पूल में बाथ लेने आते हैं। ये मड स्टिकी होती है, इसीलिए बाथ लेने के बाद लोग इस पूल के पास ही बनी नदी में नहाकर इस मड को अपनी बॉडी से साफ कर लेते हैं। ये पूरा एक्सपीरियंस काफी मजे से भरा होता है, आप भी यहाँ जाकर एंजॉय कर सकते हैं।